आज हम लोग एचयू में डिफरेंशियल प्रेशर स्विच के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ये बता दें कि डिफरेंशियल प्रेशर स्विच किसी भी पाइप में दो जगह के प्रेशर को डिफरेंस को बताता है। एचयू पर हीट लोड कम होता है तो कंट्रोल वाल्व क्लोजिंग कंडीशन पर चला जाता है, जिससे सिस्टम का प्रेशर ड्रॉप होने लगता है। जैसे ही प्रेशर ड्रॉप होने लगता है, डिफरेंशियल प्रेशर स्विच एक सिग्नल भेजता है पंप के कंट्रोलर को और पंप का स्पीड स्लो हो जाता है। पंप का स्पीड स्लो होने से सिस्टम का प्रेशर फिर से स्टोर हो जाता है।